मैडम मुझे ना कोई कैब नहीं मिल रही, तो मुझे आगे तक छोड़ दोगे? पर 200 रुपए लगेंगे। ठीक है मैडम। मैडम मेरे पास ना छुट्टा नहीं है, तो ये मेरे भाई की दुकान है, तो मैं अभी लेकर आता हूँ। ठीक है भैया? जी बोलिए। मुझे थोड़ा घर का सामान लेना है, तो आप मुझे एक वो दे देंगे और एक वो। लीजिए भैया। अरे पैसे? भैया मेरे घर पे मेहमान आया है और मुझे अर्जेंट जाना पड़ रहा है, और जो बाहर खड़ी है ना वो मेरी रिश्तेदार है, तो मैं उसको अंदर भेजता हूँ, वो आपको पैसे दे देगी। ठीक है भैया। मैडम मेरे घर में मेहमान आए हैं, तो मुझे अर्जेंट जाना पड़ रहा है, तो भैया ने तुम्हें अंदर बुलाया पैसों के लिए, तो आप अंदर जाके पैसे ले लीजिए। ठीक है। हाँ मेरे पैसे? हाँ 1200 रुपये हो गए। 200 रुपए हुए। आप कौन? मैं एक्टिवा वाली। और आप कौन? मैं दुकान वाला। और वो कौन? वो आप दोनों को चूना लगाने वाला।